जब आप अपने उंगलियों को फोड़ते हो तो आपको लगता है कि आपकी हड्डियां आवाज कर रही हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता भाई। तो देखो भाई, हमारे जॉइंट्स में एक लुब्रिकेंट होता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इसमें कुछ गैस घुली हुई होती है। जब आप उंगलियों को घिसते हो या मोड़ते हो तो जॉइंट थोड़ा अलग हो जाता है और अंदर नेगेटिव प्रेशर बनता है, और ये प्रेशर छोटे छोटे गैस को बबल बनाता है, और ये बबल ब्लास्ट होते हैं तो वही पॉप की साउंड आती है। एक बार उंगली फोड़ने के बाद इसे दोबारा बबल बनने में 20 मिनट का टाइम लगता है। इसी की वजह से दोबारा आप उंगली को जल्दी से नहीं फोड़ सकते।